हाँ तो गाइस क्या आप लोग जानते हैं अगर 150 की स्पीड से एक ट्रैक्टर का टायर फ्रिज से टकराए तो कैसा होगा। ऐसा ही कुछ कर दिखाया हमारे इंडिया के फेमस यूट्यूब चैनल क्रेजी XYZ ने। तो इस वीडियो का क्रेडिट उन्हीं को जाता। तो गाइस चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस चलिए अब टायर को रिलीज करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं कि रिलीज करने के बाद टायर इतना तेज फ्रिज से टकराया कि फ्रिज के टुकड़े टुकड़े हो गए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं और ऐसे इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर गाइस।